तो आज मैं आया हूँ कि एलजी का सिंगल डोर फ्रिज देखने, जिसमें प्रॉब्लम ये है। पहले मैंने देखिए इसको कंप्रेसर को चेक किया, फिर मैंने रिले को चेक किया, उसके बाद मैंने ओएलपी को चेक किया तो ओएलपी हमारा खराब है, शॉर्ट है। फिर मैंने नया रिले ओएलपी निकाल के चेक करके उसको लगा दिया। लगाने के बाद उसको मैंने लाइट दे दिया। लाइट देने के बाद देखिए उसका बटन चालू करके अब ये हमारा फ्रिज अब ऑन हो गया है। और ये आगे देखिए अब हमारा फ्रिज कितना अच्छे तरीके से बढ़िया तरीके से चल रहा है। ये सिंगल डोर हमारा 180 लीटर का फ्रिज है। और चलिए मैं अब आपको इसको अंदर का दिखा देता हूँ कि ये कूलिंग कर रहा है कि नहीं कूलिंग कर रहा है। तो देखिए इसके रेफ्रिजरेटर में चेक कर रहा हूँ, रेफ्रिजरेटर में अच्छी कूलिंग हो रही है। और इसी तरह हमारे वीडियो पे आप लोग बने रहिए।